फ्रेंड्स, आज हम संडे है और हम रोड ट्रिप के लिए निकले। हेलो फ्रेंड्स, आज संडे है और हम आज रोड ट्रिप के लिए निकले हैं। ये है सुपौल का महावीर चौक। हम यहाँ से लेफ़्ट लेंगे और सहरसा की तरफ चलेंगे। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि सहरसा जाने में कितना टाइम लगता है, क्या ट्रैफिक होता है और क्या, और कुछ नहीं। और मैं ड्राइव कर रहा हूँ। आज मैं अपनी कार से सफ़र कर रहा हूँ। म्यूज़िक चला लेते हैं। ये है आपका हुसैन चौक और हम यहाँ से ख़रीदेंगे अपना पान मसाला, जो कि मैं हर रोड ट्रिप में ख़रीदता हूँ, जो कि गलत है। आप बिल्कुल नहीं खाएंगे पान मसाला। मैं अपना पान मसाला ले आया और मैं अब आप लोगों को दिखाता हूँ कि मेरा गोप्रो कैसे माउंट किया हुआ है। मैंने गोप्रो माउंट किया हुआ है साइड में, स्ट्रिंग के जस्ट ऊपर जो होता है, ये मेरा स्ट्रिंग है और यहाँ पे मैंने इसको माउंट कर रखा है, आप देख सकते हैं। और यहाँ से भी कैसा भी दिखेंगे। चलिए आप पीछे नहीं देना। बैक पीछे हल्का ले लीजिए आप।
और जब मैं सुपौल महावीर चौक पे था तो 3:20 हो रहा था। और अभी जो टाइम हो रहा है वो 4:06 हो रहा है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना टाइम लगता है हमें सहरसा से सुपौल आने में। आपको अंदाज़ा हो जाएगा, ऑलमोस्ट 1 आवर तो लगता ही है। अभी मैं डेस्टिनेशन तक पहुंचा नहीं हूँ, मार्केट पहुंचा नहीं हूँ, बस सहरसा पुलिस कॉलोनी पहुंचा हूँ। सॉरी, पुलिस कॉलोनी होती तो है बट इसको पुलिस लाइन बोलते हैं। तो मैं पुलिस लाइन पहुंचा हूँ। ये मेरे राइट साइड एयरपोर्ट है सहरसा का और लेफ्ट साइड पुलिस कॉलोनी है। ओह देखिए, पुलिस कॉलोनी लिखा हुआ है, ये सही था। पुलिस लाइन देखिए, यहाँ पुलिस लाइन भी लिखा हुआ, वो दोनों बातें हैं, पुलिस कॉलोनी, पुलिस लाइन। सहरसा बस्ती जामा मस्जिद, सहरसा बस्ती का ये मेन मस्जिद है जो बस्ती के बीचों बीच बना हुआ है। और आगे हम अब जा रहे हैं सहरसा बस्ती पोखर के पास, जहाँ पे बड़ी ईदगाह भी बनी हुई है। ये चर्च में ये साइड है। Thank you, bye bye. Please like, share, comment and subscribe my channel, Edge Anglers.